हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्री। क्या आपका फ़ोन का आवाज़ कम चुका है, यानी कि जब आप बात करते हैं तो सुनने में प्रॉब्लम होती है? तो इस वीडियो को पूरा देखिए। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से खुद से घर पे ही ठीक कर पाएंगे। ये सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। यानी कि जो आप फ़ोटो देख रहे हैं फ़ोन का, इस फ़ोन में जो गोल का जो मार्क लगा के मैं आपको बता रहा हूँ एयर स्पीकर के बारे में, कि आपके फ़ोन का स्लो आवाज़ आ रहा है। यानी कि फ़ोन लिए हुए हो गया कुछ दिन, उस समय से धीरे धीरे आवाज़ कम चुका है। तो इस वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको बताऊंगा कैसे ठीक करना है। वैसे मैं दो तरीका आपको बताने वाला हूँ। एक तो एयर स्पीकर के बारे में, जिसे कि सिंपली आप घर पे ठीक कर पाएंगे, और साथ में आप जिससे गाना सुनते हैं, जो स्पीकर लाउड स्पीकर होता है जो कि आवाज़ तेज़ में देता है, उसका भी आवाज़ कम चुका है। तो भी आप वीडियो पूरा देखें, मैं आपको दोनों तरीका बताने वाला हूँ कैसे ठीक करेंगे आप खुद से घर पे ही। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि नया वीडियो आप तक पहुँच पाए। जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पे हमारे पास ये जो फ़ोन है, यहाँ पे आप जब कैमरा के ऊपर जहाँ पे एयर स्पीकर है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि बहुत सारा डस्ट जम चुका है समय के हिसाब से। तो होता क्या है कि डस्ट के परत ऊपर से जम जाने के चलते अंदर से जो स्पीकर आवाज़ करती है वो बाहर तक ढंग से नहीं आ पाती है, जिसके चलते आपको सुनने में प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से ठीक होगा। तो आपके पास ऐसा एक सुई होना चाहिए, और इस सुई की मदद से ही हम इस फ़ोन को ठीक करने वाले हैं। यानी कि आपके फ़ोन का जो आवाज़ स्लो है वो पूरा परफेक्ट ढंग से आवाज़ आप तक पहुंचने लगेगी, क्योंकि समय के हिसाब से डस्ट जम जाता है, जिसके चलते ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो ऐसे आपको सुई की मदद से, इसमें बहुत सारा आप ध्यान से देखेंगे तो छोटा छोटा हॉल होता है, जो कि वही हॉल जाम हो जाता है। तो उस हॉल को सिंपली सुई की मदद से आपको थोड़ा थोड़ा प्रेस करना है, जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा पा रहा हूँ। आपको ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना है। वैसे आप अगर कर भी देते हैं तो मैं एग्जांपल के तौर पे बोलता हूँ, इससे कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। वैसे आप कुछ इस तरीके से हल्के उंगली से हल्के से आपको दबाना है, और छोटा छोटा जो इसमें जो हॉल है उस हॉल को पहले से फ्रेश कर देना है, कुछ इस तरीके से जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको बारीकी से फ्रेश करना है। तो आप देखेंगे कि आपके फ़ोन का स्पीकर 100% ठीक हो जाता है। यानी कि फ़ोन के स्पीकर तो ठीक ही होता है, अंदर से आवाज़ बाहर तक नहीं आ पाती है। तो कुछ इस तरीके से आपको फ्रेश कर लेना है। उसके बाद आपको एक ब्रश लेना है कुछ इस टाइप का, और इससे कुछ इस तरीके से आपको फ्रेश कर देना है, ताकि अच्छे से आवाज़ बाहर तक आ पाए। और उसके बाद मैं नीचे का जो स्पीकर है जी, जिससे कि आप गाना सुनते हैं या फिर फ़ोन का लाउड स्पीकर ऑन करते हैं, वो जो स्पीकर नीचे साउंड देती है, उसे आपको कुछ इस तरीके से ठीक करना है, जैसा कि मैं आपको बताने वाला हूँ। आप देखिए, यहाँ पर भी आप देखेंगे इसमें 3 हॉल है। तीनों हॉल में बहुत सारा डस्ट जम चुका है, जिसके चलते 50% आवाज़ कम बाहर तक आ रही है। आपको फिर से सुई लेना है और कुछ इस तरीके से आपको अंदर की ओर पुश करना है। ध्यान रखेंगे इससे कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, और अंदर स्पीकर बहुत दूरी पे होता है, तो स्पीकर से भी टच नहीं होगा सुई। तो ऐसे करके आप अपना फ़ोन को ठीक कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी और भी, तब तक के लिए बाय बाय।